एप्लीकेशन में टेबल में इजी हो जाएगा। ये आप सोमवार की शाम तक बना के दे दीजिए, फाइल बन जाएगा। तो फाइल में उसको पूरा फॉर्मेट कर देंगे और मेरे डिग्राम से कंफर्म कुकर करा करके टेंडर शेड्यूल बना के तैयार कर देंगे, टेंडर भी कर देंगे। टेंडर के खुलने से पहले जिस किसी व्यक्ति का अप्रूवल चाहिए वी विल गेट दैट एंड वी विल स्टार्ट दैट वर्क, जहाँ पर हमें बिल्कुल किसी दृष्टि से कोई तामझाम की संभावना नहीं है। जैसे वी विल स्टार्ट मेकिंग इट हियर, वी विल स्टार्ट मेकिंग इट हियर, ठीक है। जैसे यहाँ है सर, तो मतलब यहाँ मतलब अच्छा रिक्वायरमेंट नहीं है, जैसे ये है सर। तो हम लोग को अपॉर्चुनिटी क्या है ना, सीआरपी आने वाले हैं, जीएम से सीधा डीओ सीआरपी को चला जाए। ये फॉरेस्ट एरिया है, इसमें दे नॉट अलाउ इवन एनी कंस्ट्रक्शन। नहीं हियर इस तरफ तो सुनो तुमको एक पूरा वैल्यू का बना दूँ। हाँ, बनाने में क्या एग्जीक्यूट हम करेंगे बेस्ड ऑन आवर दिस थिंग, व्हाट इज कॉल्ड अवेलेबिलिटी, या जहाँ हमें करना है वो दैट वी विल टेक अ कॉल। एस्टिमेट तो आप पूरा बना दीजिए। इसमें ऐसा है ना, रोड की तरफ जो लगाना है उसमें कर्ब स्टोन, तो कर्ब स्टोन वाला बनाया था पिछली बार या कंक्रीट का बनाया था? स्टोन भी था और कर्ब एक बनाया हुआ है सर हमने 3 करोड़ का, ओनली दिस साइड से। उस तरफ वाला एडिशनल उसमें ऐड करना पड़ेगा, उसमें मिक्स किया है सर। कर्ब जैसे बिल्कुल पास में है सर, तो उसमें हम लोग वी कैन नॉट डू एक्सकर्शन ऑल, थोड़ा सा गड्ढा खोद के मोटार लगा के कर्ब स्टोन लग जाता है, तो दैट एस्टिमेट इज देयर 3 करोड़ रुपीज़। जो दूसरी साइड का जो बता रहे हैं सर, वो एडिशनल उसमें पार्ट बन जाएगा। तो दिस साइड एंड दिस साइड, मतलब रोड की साइड में और एक कंट्री साइड में। अच्छा, उसका क्या स्टेटस क्या है? अभी एस्टिमेट स्टेज पे है। हाँ, वो एस्टिमेट मेरे पास रखा हुआ है, बिकॉज इट इज सो हाई, तो रेवेन्यू में इट इज नॉट पॉसिबल। अभी वो तरीका भी आ गया है इसमें, सिंस इट इज ऑलरेडी देयर वी हैव टू ओनली ऐड दी एडिशनल पार्ट जो खंबा वाला रूम है, वो फेंसिंग वाला। हाँ, फेंसिंग वाला। फेंसिंग वाला सर, अगर जहाँ पे जैसे इसे ये एरिया है सर, तो इसमें तो जरूरत नहीं है सर। जहाँ पे टाउन है, टाउन एरिया जो है वहाँ पे, या पूरा थ्रू आउट सर। आप तो ये पूरा ले लो ना। थ्रू आउट में सर जरूरत, जैसे मान लो सर टाउन है सर, जैसे हिल है जहाँ पे, उसमें तो नहीं, तो अगर यू टेक अ कॉल है, यू टेक अ कॉल। मैं तो जैसे बता रहा हूँ सर, जैसे ये है सर, यहाँ पे नथिंग विल हैपन। हाँ, तो और अब तो सर वी विल कंटिन्यूअसली मॉनिटर इट। फॉरेस्ट वाले क्या इस पे ऑपरेशन में उनके एनिमल क्रॉस करते हैं? यस सर, एनिमल क्रॉस करते हैं सर। कुछ नॉमिनेटेड कॉरिडोर्स भी यहाँ है सर। जहाँ पे जैसे फॉरेस्ट है सर, वहाँ पे हमें जरूरत भी नहीं है और यहाँ होगा भी नहीं सर कुछ। कोई तो बात नहीं। टाउन एरिया के आसपास वी शुड डू इट। 1.5 किलोमीटर आगे। यस, डेफिनेटली। अपन लेकिन छोटी वाली जो है, अगर नीचे ये कर दे तो एनिमल को क्रॉस करने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। रिक्वायरमेंट नहीं है, उस तरह बनाने की रिक्वायरमेंट है नहीं। सुनो, एक काम करो, जहाँ घर वर है सर, वहाँ मतलब बनाने की जरूरत है उसको। एक सुना फॉरेस्ट वाला परमिशन आई भी गई चीफ कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट है, वो बीटेक किया मेरे साथ। मैंने रखी का जो मेरा है, हम लोग साथ में थे, 4 साल बिताए साला, और अभी 4 और भी मेरे पास थे जो CFO बन गए हैं। चीफ कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट जो है ना, परमिशन वाला तो सर हो जाएगा, बट स्टिल मतलब इस एरिया में जैसे सर जरूरत नहीं है। जहाँ पे जरूरत है दैट परमिशन वेरेवर दे कैन गिव इट। बनाना हम अपने मतलब लेट अस हैव ऑल द कार्ड्स इन अवर हैंड, वी विल मेक। आपको लगता है नहीं बनाना, नहीं बनाएंगे, परमिशन लेकर रखना। अब जैसे ये वाला एरिया है सर, हाँ, इसमें दोनों तरफ फॉरेस्ट है, हाँ, तो यहाँ पे नो बड़ी विल कम। हाँ, नो प्रॉब्लम, तो यहाँ पे जरूरत कोई इशू भी नहीं है यहाँ। लेकिन अपने को एक चीज़ कहने के लिए हो जाएगी, अगर नहीं, हम सर विल टेक लेट्स से 80 किलोमीटर है सर, विल टेक अराउंड 50 किलोमीटर्स, 50 किलोमीटर एरिया ले लेते हैं। परमिशन लेट अस हैव अ कॉन्ट्रैक्ट इन प्लेस, चाहे आप 10 किलोमीटर बनाओ, क्वांटिटी विल टेक 40-50%। हाँ, और उसमें मिक्सअप हम जब वर्क करेंगे देन विल फिक्सअप कि कहाँ करना है। और ज़्यादा पैसा वाला सवाल है तो यार ये टारगेट ये है कि बाई नेक्स्ट 7 days माई रिस्पॉन्सिबिलिटी एस्टिमेट टू गेट इट कंसर्न। जो मेरा जिम्मेदारी है एस्टिमेट को कंसर्न कराना, फिर टेंडर बना के टेंडर कर देते हैं। और जैसे GM बोलेगा, CRP बोलेंगे साहब जी ये ऑलरेडी फ्लोटेड है टेंडर, वी नीड अ सैंक्शन, जिस दिन आप दे देंगे उस दिन हम करा देंगे। नाउ द बॉल विल बी इन कोर्ट ऑफ द GM एंड द CRP कि हमने अपना होमवर्क कर लिया है, अगर आप हमें कुछ ज्ञान देते हैं तो भैया आप ये सैंक्शन दे दीजिए। मतलब जब GM सैंक्शन या CRP का सैंक्शन आएगा तब हम अगर ये चालू करेंगे तो देयर इज नो मतलब वी विल से वी हैव बीन प्रोएक्टिवली, वी हैव ऑलरेडी डन आवर जॉब। हम बात तब करेंगे जब आपको सैंक्शन दे दीजिए, खत्म। ठीक है।
आधा पार्ट सर ऑलरेडी रेडी है, रेस्ट विल मेक इट रेडी बाई टुमारो और डे आफ्टर टुमारो मैक्स सर। अरे सुनो ब्रदर, इसमें स्कोप नहीं है, एक पार्ट तो ऑलरेडी है, फेंसिंग वाला कर दीजिए, खत्म करते हैं। ठीक ना, सुने तुम्हें बनाओगे 2-2 मीटर में पीएससी स्लीपर लगाना है, ठीक है। पीएससी स्लीपर लगाना है, कम से कम उसको आधा मीटर नीचे काटना है, तो कॉन्क्रीटिंग भी करनी है सर।